नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल आयुर्वेद से निदान। हमारा मकसद रहता है कि हम आपको वो सब बातें बताएं जिनसे आप जो भी आपको परेशानी है, जो भी बीमारी है, जिस भी बीमारी की वजह से आप दुखी हैं, परेशान हैं, उन सब का निदान आयुर्वेदिक दवाइयों, जड़ी बूटियों के द्वारा ही हो। जैसा कि आपको मालूम है, एलोपैथिक मेडिसिन में सिर्फ एक दर्द के सिवा और कोई मेडिसिन नहीं है। ज़्यादातर मेडिसिन्स एंटीबायोटिक हैं जो हमारी शरीर के रोगों की लड़ने की क्षमता को कम कर देती है और कहीं ना कहीं उनका हमारे अंगों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। तो आज मैं ऐसी ही एक जानकारी लेकर आ रहा हूँ उन लोगों के लिए, क्योंकि मौसम बदल रहा है, सर्दी का मौसम आ रहा है, कफ का बनना ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए आपके समक्ष एक दवाई जिसका नाम ब्रोंकोडिल आयुर्वेदिक सिरप है। ध्यान दें कि खांसी चाहे कैसी भी हो, पुरानी हो नई हो, जो लोग लगातार खांसी नज़ले की दवाई खाते रहते हैं परंतु आराम नहीं मिलता, तो वह एक बार इस ब्रोंकोडिल सिरप, जो कि आयुर्वेदिक है, 100% जड़ी बूटियों से बना हुआ है, नशा रहित है, अल्कोहल रहित है। जैसा कि आपको पता है कि कोई भी एलोपैथिक कफ सिरप पीने के बाद नींद आती है, नशा आता है, शरीर हमारा डल हो जाता है, परंतु यह दवाई इन सब से मुक्त है। इसे 6 महीने के बच्चे से लेके किसी भी एज ग्रुप का आदमी इस्तेमाल कर सकता है। इसलिए जिन लोगों को खांसी में, नज़ले में, सूखी खांसी, धसके में आराम नहीं मिलता, तो वह एक बार ब्रोंकोडिल सिरप का इस्तेमाल जरूर करके देखें, क्योंकि एक बार ट्राई तो बनता है। उन्हें निश्चित रूप से फायदा मिलेगा। जिनके फेफड़े कमजोर हैं या जिनको ज़्यादा दिन तक खांसी रहती है, उनके फेफड़े कमजोर हो जाते हैं। यह दवाई फेफड़ों को भी शक्तिशाली बनाती है। फेफड़े कमजोर होने के कारण सांस नहीं आ पाती, इस दवाई को पीने से सांस भी खुलकर आती है, सांस फूलना बंद हो जाता है। इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप इस दवाई को एक बार अवश्य इस्तेमाल करें। यह दवाई 100 ml की पैकिंग में और 200 ml की पैकिंग में आती है। 100 ml की पैकिंग आपको 70 रुपये और 200 ml की पैकिंग 140 रुपये की मिलती है, जो कि आप घर बैठे ऑनलाइन कोरियर द्वारा मंगवा सकते हैं। दोस्तों,
मुझे आशा है कि आप हमेशा की भांति मेरी इस सलाह को स्वीकार करेंगे। जय भारत। आयुर्वेद से निदान। जय आयुर्वेद।